हेलो फ्रेंड, वेलकम टू क्रिएटिव स्वीट होम। एंड आज मैं गई थी मॉर्निंग वॉक पर। आते वक्त एक खूबसूरत से प्लांट्स लेकर आई हूँ। देखिए, बहुत ही हेल्दी हैं। और इस पौधे को लगाने के लिए मैंने यहाँ मिट्टी पहले से तैयार करके रखी हूँ। वेल ड्रेन सॉइल है। इसी सॉइल में मैंने सारे पौधों को लगा दिया। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। अब हेल्दीली ग्रो होने के लिए ये इंडोर प्लांट्स रेडी है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय फ्रेंड्स।